हेलो फ्रेंड्स, आज आपको मैं सिखाऊंगी कि किस तरह से माइक्रोवेव में हम चिकन पका सकते हैं। तो देखिए, ये चिकन है जो मैंने ऑलरेडी मैरिनेट कर दिया है। सो आप ये चिकन के लेग पीस ले लो और मार्केट में आपको इस तरह के SRR के प्रोडक्ट्स वाले 65 चिकन 65 कबाब वाले जो भी है मसाला वो मिल जाता है। ये 5 रुपीज़ में आपको मिलेगा। उसके बाद मैंने ये लेमन है हाफ, उसको स्क्वीज किया है इस चिकन को मैरिनेट करने में, बस। बाकी मैंने कुछ भी यूज़ नहीं किया। आप इसमें सॉल्ट लगाइए और इसको अच्छी तरह से मैरिनेट कर दीजिए। सबसे पहले मैरिनेट करने के बाद इसको आप 15 मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद थोड़ा सा इसके ऊपर ऑयल पोर करना है हमें, जस्ट 1 और 2 टेबल स्पून। उसके बाद हम ये इसे ओवन में डालेंगे। ओके, तो लेट्स आप देखते रहिए, ये वीडियो पूरा देखिए। माइक्रोवेव में किस तरह से हम खाना बनाते हैं, चिकन बनाते हैं, वो सारे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए अपलोड करूंगी। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो कि बाकी के प्रोडक्ट्स और इंग्रेडिएंट्स में क्या यूज़ करती हूँ, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हो और आप मुझसे पूछ सकते हैं। देखिए, ये 15 मिनट्स हो चुके हैं चिकन में। अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे जो कि 1 टेबल स्पून है। यस, बस ये 1 टेबल स्पून ऑयल है। इसको हम अच्छे से लगा देंगे इस चिकन के ऊपर। इसे बनाना बहुत ही आसान है। अब इसे हम माइक्रोवेव में रखेंगे। ये हमारा माइक्रोवेव है जो कि मैंने ये हाई रैक रखा हुआ है। ठीक है, तो हम इसे इसके अंदर डालेंगे। ठीक है, हाई रैक पे मैं इसे ग्रिल करने वाली हूँ। ग्रिल में भी बहुत अच्छा एक टेक्सचर आ जाता है। तो सबसे पहले मैं इसे ग्रिल करूँगी। ग्रिल करने के लिए मैं यहाँ पे है कॉम्बी। जो कॉम्बी है ये है सैमसंग ओवन, जो कि स्मार्ट ओवन है। ये आप अगर इसको परचेज करते हो तो भी अच्छा, इसमें बहुत अच्छे से कुक हो जाता है। उसके बाद में ये कॉम्बी प्रेस करने वाली हूँ। इस कॉम्बी में देखिए आप ऊपर ये जो आएगा कॉम्बी है जो कि ये माइक्रोवेव है और ये है ग्रिल का। तो हम ये दोनों कॉम्बिनेशन रखेंगे। उसके बाद हम इसमें 600 वॉट लगाएंगे। ये हो गया। फिर इसको वापस प्रेस करना है। आप कितने मिनट के लिए आप चिकन अपना कुक करेंगे, तो हमारे पास 4 लेग पीस है, तो हमें कम से कम इसको 15 मिनट के लिए सेट करूँगी। और ये हमारा स्टार्ट बटन है, तो ये स्टार्ट किया। ये रोटेट होना स्टार्ट हुआ। हम चेक करेंगे, सिर्फ 3 मिनट और 47 सेकंड बचे हैं। तो जस्ट हम चेक करने के लिए इसे ओपन करेंगे। चिकन हमारा कितना पक चुका है। ओके, ऑलमोस्ट डन है। तो हम इसे 3 मिनट्स के लिए और हम पकने देते हैं, फिर हमारा चिकन रेडी हो जाएगा। हमारा ये टाइमर बंद हो चुका है। हम जस्ट ओपन करके हम अपना चिकन देख सकते हैं। यस, ये पूरी तरह से पक चुका है, तो इसे बाहर निकालेंगे। ओह वाओ, नाइस एंड क्रिस्पी। ओके, अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। इस तरह से आप जूसी चिकन बनाइए और इसका मज़ा लीजिए। तो ओवन में बनाना चिकन बहुत ही आसान है। जिस तरह से मैंने बनाया ठीक उसी तरह से अगर आप बनाते हैं, आपकी रेसिपी खराब नहीं होगी। और